एक कट हुज्जती पेश की जाती है उलमा की तरफ से, मशाइख की तरफ से। वो कहते हैं यहाँ समा की नफी कहाँ है? इन्नका ला तुस्मिउल मौता में ये कहाँ लिखा हुआ है कि मुर्दे नहीं सुनते? ज़हन में रखें। बिल फर्ज महाल उनकी ये बात मान लें, उनकी ये बात मान लें कि ठीक है इसके अंदर सुनवाने की नफी है, सुनने की नफी नहीं है। चलें फिर आप उन्हीं की बात को आगे बढ़ा दें। सही है, अगर आप इतना माना कहते हैं कि मुर्दे सुनते हैं, पैगंबर उन्हें नहीं सुना सकते, तो फिर इतना बताओ क्या ये बहरे भी सुनते हैं? कहो ना ये माना, बहरे सुनते तो हैं, पैगंबर उन्हें नहीं सुना सकते। और आगे चलिए, वमा अंता बिहादिल उम, पैगंबर आप अंधों को रास्ता नहीं दिखा सकते। क्या कहेंगे? अंधे देखते तो हैं लेकिन पैगंबर उन्हें नहीं दिखा सकते। ये माना होगा? ये कुरान का मजाक होगा, कुरान की आयत के साथ खेलना होगा।